बच्चों के लिए आज रसगुल्ले ले जाता हूँ। भैया वो एक रसगुल्ले का डब्बा दे दो। ये लो 250 रूपए। मम्मी यार कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है। तेरा बुक्कड़ बाप शक्कर में कभी 250 ग्राम से ज्यादा नहीं लाता। देखो सारे आज मैं रसगुल्ले लेके आया हूँ। मम्मी पापा ले आए कुछ मीठा। पापा जल्दी से खोलो ना, खाते हैं। और थोड़ी देर के लिए इसे फ्रिज में रख देते हैं, ठंडा हो जाएगा। यार रसगुल्ले तो अभी खाने का मन कर रहा है, क्या करूँ? हाँ आइडिया, आ जाओ सारे रसगुल्ले खाते हैं। ये लो डार्लिंग, भगवान पकड़ो ना। अरे ये मेरे जैसा क्यों लग रहा है? फ्लैशबैक। हाँ मैदे के बना के डाल देता हूँ।